हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल ट्रैवलिंग कीड़ा। तो कल के ब्लॉग में आपने देखा होगा हम एक क्यूट से न्यूबॉर्न बेबी से मिल के आए। और जब भी कोई पेरेंट्स न्यूबॉर्न देखते हैं या अपने बच्चे से छोटा बेबी देखते हैं तो हम मेमोरी लेन में चले जाते हैं और अपना वो टाइम याद आ जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज फियोना के जो पुराने पिक्चर्स और वीडियोज़ हैं जब वो 1 मंथ की थी या इवन उसका जो फर्स्ट मंथ था, तब हम ब्लॉगिंग नहीं करते थे। बहुत ज़्यादा वीडियोस मेरे पास नहीं है, बट जो भी है उसका मैंने एक छोटा सा ब्लॉग बनाया है, तो आप लोग आज वो देख के आओ। सो दिस इज़ 1 डे ओल्ड फियोना और ये उसका फ़र्स्ट ड्रेस है जो उसने पहना है। आई थिंक ये मदर केयर का था और ये उसका फ़र्स्ट टॉवल है जिसमें उसे रैप किया है, जिससे उसे फ़र्स्ट बाथ दिया गया था। ये हॉस्पिटल वाला हमारा रूम है, वहाँ पे उसका कॉट था एंड दैट्स हाउ क्यूट शी वॉज। और फिर ये है सेकेंड डे का उसका ड्रेस, लाइट ब्लू कलर का, ये भी सेम उसी सेट में से था। एंड दिस इज़ मी, ये हालत थी मेरी उस वक्त में, बट आई लुक प्रिटी गुड। एंड दिस इज़ हर फर्स्ट वीडियो और इसमें वो स्नीज करेगी। हाँ, जी पे मारा। Why? अच्छा चलो चलो चलो। और यहाँ पे हम तैयारी कर रहे हैं हॉस्पिटल से घर जाने की एंड वी ऑल आर रेडी। मैडम को हमने इसकी कार सीट में बिठा दिया था एंड दिस वर ऑब्वियसली हर फर्स्ट कार सीट। और घर पे इसका वेलकम कुछ ऐसे हुआ था, बहुत सारे बलून्स और लाइट्स के साथ। नाना नानी वर वेटिंग एट होम और फिर फ़ोटो सेशंस का सिलसिला शुरू हो गया। और ये है जतिन का फेवरेट पोज़। ये हमेशा इसको ऐसे अपने ऊपर लेके सो जाया करता था और इस तरह की पता नहीं कितने पिक्चर्स हैं मेरे पास, मैंने 2 ही लगाए हैं। एंड वी ऑल वर सो ऑब्सेस्ड कि इसको सोई हुई को ऐसे हम देखते रहते थे और फिर इसके फ़ोटोशूट्स करते रहते थे। जो भी इसके प्रॉप्स वगैरह, इसके गिफ्ट्स वगैरह में आते थे, इसके मामू मामी भेजते थे। और ये देखिए यॉन करते हुए फिर ड्रेसअप होके अलग अलग तरह से कि किसी तरह फ़ोटो अच्छी आ जाए। मेरे साथ तो बहुत कम फ़ोटोज़ है इसकी फर्स्ट मंथ में। और फिर जब इसने थोड़ा थोड़ा एक्सप्रेशंस देने स्टार्ट किए, स्माइल करना स्टार्ट किया, तो फिर हम ऐसे कैमरा लेके वीडियो बनाते रहते थे कि अब स्माइल करेगी, अब स्माइल करेगी। और इसका मूड होता था तो स्माइल करती थी, नहीं मूड होता था तो नहीं करती थी, बट कुछ ना कुछ तो रिकॉर्ड हो ही जाता था, कभी फ्रॉन करते हुए या फिर रोते हुए।
एंड हेयर शी इज़ 10 days ओल्ड और ऐसे जतिन इसको उठाया करता था। और यहाँ पे स्माइल कैप्चर हो गई और नेक्स्ट वीडियो में बहुत सारे एक्सप्रेशंस कैप्चर हो गए। देखते ही देखते बेबी हो गई 1 month ओल्ड और हमने कुछ इस तरह से सेलिब्रेशन किया था। एंड दैट्स ऑल फॉर टुडेज व्लॉग। सो आई होप आपको ये वीडियो क्यूट लगा होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर टू आवर चैनल ट्रैवलिंग हीरा। बाय बाय।